गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज आपका हिंदी में चैप्टर 13 झरझर झरना झरता। ठीक है, इस कविता में हम क्या पढ़ेंगे कि हमें भी झरने के समान जीवन पथ पर आगे बढ़ते रहना चाहिए। कभी भी हमें भी हार नहीं माननी चाहिए। जैसे ये झरना आगे आगे बढ़ता है, चलता जाता है, उसी तरह हमें भी हर व्यक्ति को हार नहीं माननी चाहिए। ना मुश्किल वक्त में, ना कैसे भी, हमेशा जीवन पथ पर आगे बढ़ते रहना चाहिए। ठीक है, तो चलिए अब हम इस पोयम को पढ़ते हैं। ओके। झरझर झर झरता झरना, आलस कभी न करता झरना, नहीं किसी से डरता झरना, प्यास सभी की हरता झरना, थककर कभी न सोता झरना, साहस खूब संजोता झरना, कभी न देखा रोता झरना, पग पग पर खुश होता झरना, गीत प्रेम के गाता झरना, अपनी खुशी लुटाता झरना, तिनकों को बहलाता झरना, पर्वत को नहलाता झरना, सूने में भी बहता झरना, भला बुरा सब सहता झरना, मन से निर्मल रहता झरना, कड़वी बात न कहता झरना, जंगल का दर्पण है झरना, नदियों का बचपन है झरना, अपने आप मगन है झरना, धरती की धड़कन है झरना। ठीक है बच्चों, तो ये इस पोयम में हमने क्या पढ़ा, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि इसमें झरने के बारे में बताया गया है, झरने का वर्णन किया गया है। जैसे झरझर झरता झरना, आलस कभी न करता, नहीं किसी से डरता झरना, प्यास सभी की हरता झरना। मतलब कि झरना हमेशा झरझर बहता रहता है, झरता रहता है, वह कभी भी आलस नहीं करता है, कभी भी झरना बहता हुआ बंद नहीं होता है, ना ही वो किसी से डरता है, और प्यास सभी की हरता है। जिसको भी प्यास लगती है वहां से पानी पी लेता है, जानवर हो, इंसान हो, कोई भी हो, तो वह सभी की प्यास भी मिटाता है। थक कर कभी न सोता झरना, साहस खूब संजोता झरना, कभी न देखा रोता झरना, पग पग पर खुश होता झरना। तो इसमें बताया गया है कि झरना ना तो कभी सोता है और ना कभी थकता है, हमेशा बहता रहता है। साहस खूब संजोता झरना, अपना खूब साहस एक जगह इकट्ठा करके रखता है, मतलब संजोए रखता है, कभी अपने साहस को टूटने नहीं देता कि मैं तो बहते बहते थक गया, अब बंद हो जाओ, नहीं, हमेशा बहता रहता है। कभी न देखा रोता झरना, पग पग पर खुश होता झरना, झरने को कभी भी रोता हुआ नहीं देखा, हमेशा हर पग पग पर, मतलब हर समय हर रास्ते पर खुश होके बहता है। गीत प्रेम के गाता झरना, अपनी खुशी लुटाता झरना, तिनकों को बहलाता झरना, पर्वत को नहलाता झरना। हमेशा गीत प्रेम के गाता झरना, मतलब जब पानी बहता है ऊपर से नीचे गिरता है, आपने देखा होगा कि हमेशा झर झर की आवाज आती रहती है पानी के गिरने की, तो वही है कि हमेशा गीत प्रेम के गाता हुआ रहता है झरना, अपनी खुशी लुटाता झरना, अपनी खुशी लुटाता है, अपनी पानी बहाता है ना, तो वो उसका खुशी लुटाना हुआ। तिनकों को बहलाता झरना, जब नीचे जमीन पे पानी आता है, कहीं भी पानी जाता है तो तिनके बहल जाते हैं, लहरा जाते हैं, है ना, तो इसका मतलब यही है। पर्वत को नहलाता झरना, पर्वतों के बीच से आके झरना नीचे गिरता है, यानी कि पर्वतों को नहलाता झरना, गीला हो जाता है ना सारा, पर्वतों के बीच से पानी से पत्थरों के ऊपर से गिरता है नीचे, तो यहाँ पर इस लाइन का यही मतलब दिखाया गया है कि पर्वत को नहलाता झरना। सूने में भी बहता झरना, भला बुरा सब सहता झरना। हमेशा देखा होगा आपने कि झरना हुआ कहीं पहाड़ी इलाके में, सुनसान इलाकों में ऐसे ही बहता है, तो इसने यही बताया सूने में भी बहता रहता है, भला बुरा सब सहता झरना, हमेशा भला बुरा सब सहता है। कोई गंदे हाथ धो देता है, कोई उसमें कुछ भी गंदगी कर देता है ना, और चाहे ठंड हो, चाहे गर्मी हो, चाहे कुछ भी हो, हमेशा वो सब मौसम सहन करता है, सबकी गंदगियां सहन करता है, सब चीजें सहन करता है, और फिर भी वह बहता रहता है। मन से निर्मल रहता झरना, कड़वी बात न कहता झरना, फिर भी वह मन से शुद्ध और निर्मल रहता है, साफ रहता है, कभी भी कड़वी बात नहीं करता झरना। जंगल का दर्पण है झरना, नदियों का बचपन है झरना, अपने आप मगन है झरना, धरती की धड़कन है झरना। जंगल का दर्पण है झरना, मतलब किसी जंगल में अगर झरना बह रहा है तो उसका दर्पण ही हुआ,
पानी में आप सब कुछ देख सकते हैं एक शीशे की तरह, और सुंदर भी लगता है। तो इसीलिए यहाँ पर उसकी सुंदरता से मतलब बताया गया है कि जंगल का दर्पण है झरना, जैसे जंगल के बीच में कोई शीशा खड़ा हो। नदियों का बचपन है झरना, नदियाँ जो नीचे बहती रहती हैं उनका बचपन है झरना। अपने आप मगन है झरना, अपने आप में मगन है वो, और धरती की धड़कन है झरना, और धरती की धड़कन है झरना। ठीक है, तो ये यहाँ पे यही चीज़ें बताई गई हैं। तो बच्चों ये पोएम आपके यहाँ कंप्लीट होती है। इस पोएम को सभी बच्चे लर्न करेंगे, और जो भी वर्क मैं इसमें दूंगी वो सभी बच्चे नोटबुक में करके और बुक एक्सरसाइज करके चेक करने के लिए सेंड करेंगे। ओके, गुड डे।